Question number 5. A rectangular field is 50 meters long and 45 meters wide. Find the cost of plowing the field at 3.50 per square meter. So area of field equal 50 meters मल्टीप्लाई 45 मीटर्स, मल्टीप्लाई करने पर हमको मिलेगा 2250 मीटर्स स्क्वायर। तो कॉस्ट फाइंड करेंगे अब। तो कॉस्ट इक्वल 2250 मल्टीप्लाई 3.50। अब मल्टीप्लाई करने पर हमको मिलेगा 7875।